ऑलराइट गाइस, दिस इज 5th एपिसोड ऑफ थाईलैंड और इस वीडियो में आप देखोगे थाईलैंड में हॉस्टल पार्टीज कैसी होती है, पब क्रॉल में क्या क्या होता है, कितने पैसे लगते हैं, किस जगह पे होता है, किस हॉस्टल में बेस्ट होता है बैंकॉक में पब पार्टी। सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। और हाँ, लास्ट वीडियो में आपने देखा मैं कॉन्डम कैफे और मसाज पार्लर गया था, जिसकी इंटरेस्टिंग सी वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है मेरे चैनल पे, आप उससे भी जाकर देख सकते हैं, बहुत मज़ा आएगा। वेलकम बैक टू द चैनल गाइस। तो स्वागत है आपका थाईलैंड के एक और नई सीरीज़ में। तो आज हम लोग जाने वाले हैं मेड मंकी हॉस्टल में पब क्रॉल करने के लिए। पीछे दिख रहा है, ये रहा मेड मंकी हॉस्टल। तो आज मैं अकेला अभी नहीं जाने वाला हूँ। मैं अभी राहुल भाई और उनके एक दोस्त है जो कि कोलकाता से, उनका वेट कर रहा हूँ। वो आएंगे, उसके बाद साथ में हम लोग चलते हैं और एक्सप्लोर करते हैं और आपको दिखाते हैं। ये बोर्ड आपको सामने दिख रहा है, इस पर लिखा हुआ है कि कौन सी कंट्री के कितने आदमी हॉस्टल में रुके हुए हैं। और हाँ, हॉस्टल का नाम है मेड मंकी हॉस्टल, जो खालसान रोड के पास है। और शाम होते होते हम पहुँच गए मेड मंकी हॉस्टल, क्योंकि पार्टी रात के 8 बजे शुरू हो जाती है। और इधर शाम होते होते हॉस्टल का माहौल कुछ ऐसा बन रहा था, मानो धीरे धीरे माहौल बनना शुरू हुआ हो। और हम लोग वेलकम ड्रिंक का वेट कर रहे थे। देखो, अल्कोहल का मुझे उतना नॉलेज नहीं, क्योंकि इट्स माय फर्स्ट टाइम और इससे पहले मैंने कभी पी नहीं रखी। बट ये जो भी मिक्स करके मुझे दे रहा है, बस मैं पिए जा रहा। सब लोग इधर अपने अपने धुन में लगे हुए हैं और इधर चल रहा है पिंग पोंग गेम। तो गाइस यहाँ पर गेम हो चुका है रोमांचक, क्योंकि 1v1 बचा हुआ है। एक कप इसके तरफ भी बचा हुआ है और एक कप यहाँ भी बचा हुआ है। तो जो जीतेगा उसको मिलेगा फ्री। बूम बूम। स्टार्टिंग में ये गेम मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगती है, बट जैसे मैंने इसे खेलना शुरू किया, जब मैं हारना शुरू हुआ, तब ये गेम मुझे बिल्कुल बकवास लगने लगी। और ये रहे मेरे सारे दोस्त जो कि इंडिया से है और दूसरे हॉस्टल से यहाँ बस पब क्रॉल एंजॉय करने आए हुए हैं। मौज करेंगे। वैसे बहुत लोगों को डाउट हो रहा होगा कि पब क्रॉल आखिर होता क्या है, तो मैं आपको बता दूं, इसमें लड़का लड़की सबको एक ग्रुप बनाकर दूसरे पब्स में जाते हैं जहां लाइव म्यूजिक चल रही होती है, पीते हैं, जमकर एक दूसरे के साथ डांस करते हैं और एंजॉय करते हैं। और बैंकॉक में जो सबसे फेमस पब क्रॉल होता है वो मेड मंकी हॉस्टल में होता है, एवरी वेडनेसडे एंड संडे। और रजिस्ट्रेशन फी लगभग 390 to 400। तो ये हम लोगों को मिला था मेड मंकी के द्वारा टी शर्ट्स, और मैं पहनना नहीं चाहता क्योंकि मुझे नहीं लगता कि ये सूट करेगा। दिखाइए मुझे कैसा लग रहा है। होटल मैनेजमेंट करने के लिए आए हो, पक्का लग रहा है। वो खालसान रोड पे नहीं खड़े रहते हैं, म्यांमार वाले हैं। काम। और जिन्होंने भी रजिस्ट्रेशन कराया है मेड मंकी के पब क्रॉल के लिए, उनको समय समय पर फ्री शॉट्स मिलते रहते हैं। गाइस, तो ये फर्स्ट टाइम था मेरा विस्की ट्राई करना। तो मैं किसी चीज़ को प्रमोट नहीं कर रहा हूँ, बट कुछ नई चीज़ें ट्राई कर रहा हूँ। और पहले शॉट में ही थोड़ा लग रहा है कि हाँ, नशा क्या होता है। सबके सब बैठे हुए हैं, सिगरेट विगरेट पी रहे हैं और वेट कर रहे हैं अगले शॉट्स का। और अभी पब क्रॉल स्टार्ट नहीं हुआ, रात के 8 बजे स्टार्ट होगा, लेकिन हम लोग वेट कर रहे फिर और एक फ्री शॉट्स का, जिसको हैप्पी शॉट्स कहा जाता है, जो कि आखिरी शॉट होता है मेड मंकी हॉस्टल में। उसके बाद हम लोग निकलेंगे पब क्रॉल के लिए। अब बारी थी पहली बारी हाई क्वांटिटी में ट्राई करने का रम, क्योंकि मैंने इससे पहले कभी ट्राई नहीं करा। स्टार्टिंग में डर लग रहा था, लेकिन मैं पी गया। कड़वा लगा लेकिन मस्त था। Why are we in Mad Monkey tonight? Hey, it's your stream Mad Monkey Pub Crawl. Enjoy your shots. Pub Crawl sign up is still open. There's like 80 people. नहीं बनूंगा। मजा आ रहा है ना भाई? फुल एंजॉय। I'm from India. That's the main reason. सबके सब तो पीछे जाके बैठे हुए, यहाँ पर तो पूरा खाली पड़ा हुआ है। और ये कुछ इंडियन से जो पिंग पोंग शो खेल रहे हैं। और अभी 10-11 बज रहा है और अभी हम लोग रेडी हो रहे हैं जाने के लिए पब क्रॉल। नाउ गाइज, हम लोग निकल चुके हैं अब पब क्रॉलिंग के लिए। तो था जितना भी करना था वो हम लोग वहाँ कर चुके हैं। जितना भी फ्री सोर्स मिलना तो वो मिल चुका है। मेरे साथ है इधर कुणाल भाई फ्रॉम आसाम।
क्या बंदे भाई, आसाम के जो बंदे होते हैं भाई, क्या बताओ, दिल छू जाते हैं हर बंदे मेरे। सेक्सी फॉर यू, मैं तेरे हाथ ना आने। हम लोग टोटल 69% जा रहे हैं पब क्रॉल में। मेड मंकी से 2 मिनट के वॉक पर खाउसान रोड है, जहाँ पर हम जाएंगे दूसरे क्लब्स और पब्स में और वहाँ पर लाइव म्यूजिक एंजॉय करेंगे। अभी हम लोग ट्रैफिक क्रॉस कर रहे हैं और उसके बाद खाउसान रोड में एंटर करने वाले हैं। और हाँ, ये लड़की जो आपको सामने दिख रही है, पता नहीं कैसे हर वक्त मेरे सामने आ जाती है। और हाँ, खाउसान रोड का नाइट लाइफ पर एक पूरी वीडियो अपलोडेड है मेरे चैनल पर, आप जाकर उसको भी देख सकते हो, बहुत मज़ा आएगा। लेकिन वो वीडियो अतरंगी सा है, कैसे नाइट लाइफ होता है बैंकॉक का आपको देखने को मिलेगा। और मेन लोकेशन में पहुंचने के बाद माहौल ही बदल जाता है, चारों तरफ पार्टी ऑन, ओपन बार्स बहुत है। के बाद हम लोग पहुंचे अपने पहले पब के अंदर, जहां पर मेड मंकी के सभी लोग घुस जाते हैं। ओहो, क्या डांस चल रहा है, खतरनाक। और फिर जमकर डांस होता है, एकदम खतरनाक टाइप। और हाँ, मैं उतना अंग्रेजी गानों का शौकीन भी नहीं हूँ, ना सुनता था, बट यहाँ कोई दूसरा ऑप्शन नहीं था क्योंकि बस इंग्लिश गाने बजते हैं यहाँ पर। कुछ समझ तो नहीं आ रहा था लेकिन वाइब आ रही थी क्योंकि पूरा टल्ली था मैं। पर यहाँ पर कोई किसी को नहीं पहचानते, लेकिन इधर सब कोई अपने भाई होते हैं। भाई फुल मोड में मज़े कर रहे होते हैं, नाच रहे होते हैं, एंजॉय कर रहे होते हैं। इन दोनों को देखो, रिश्ते में तो साला जीजा लगते हैं, बट इनको देखकर कोई बता ही नहीं पाएगा कि साला जीजा। इतना भयंकर ये लोग थाईलैंड में एंजॉय कर रहे हैं, बिल्कुल जिगरी यार की तरह। गाइस, यहाँ पर खरीदा जा रहा है गांजा, जो कि इलीगल है थाईलैंड में, लेकिन इंडिया में इलीगल नहीं है। तो जो मेरे साथ थे वो खरीद रहे गांजा। मैं तो गांजा पीता नहीं हूँ, सो stay tuned and enjoy खाउसान रोड मेरी जान। फिर हम लोग आ गए उस क्लब से दूसरे क्लब में, और सामने जो आपको लड़की दिख रही है उसका नाम है सारा, और सारे के सारे इंडियंस उसी सारे के पीछे पड़े हुए हैं। और हर न्यू पब में जाने के बाद ये देगा आपके मुंह में डाल, फ्री शॉट्स यार दारू के, और कुछ नहीं। सामने जो लड़की दिखी वो है रोजी, और श्यामलाल सोच रहा भाव दे देगी उसको। फिर उसके तरफ देखा, फाइनली भाव मिल गया श्यामलाल को। शुरुआत हुई हैंडशेक से, कुछ तो हुआ चलो। और इधर रामू भी था फिराक में जूली के साथ डांस करने के लिए। उतने में ही एक बुढ़ा आया, स्टार्टिंग में वो लड़की के साथ डांस कर रहा था, बट फिर उस लड़की का बॉयफ्रेंड आ गया और उस अंकल को तब तक नचाया जब तक वो थक न जाए। और इधर श्यामलाल 4 से 5 रिजेक्शन के बाद भी ट्राई कर रहा है, सबसे जाके पूछ रहा है कुछ तो हो जाए, बट कुछ हो नहीं रहा है। फिर रिजेक्शन मिला तो बुढ़ा के साथ आकर नाचने लगा लास्ट में, क्या ही करता। और मैं इन सब चक्करों से दूर खुद ब खुद डांस कर रहा था, इधर उधर घूम फिर रहा था क्योंकि पूरा टल्ली हो चुका था। फिर मुझे पता ही नहीं चला कब मैं ऊपर लड़कियों के साथ डांस करने लगा, और मुझे डांस करता देख श्यामलाल भी आ गया ऊपर डांस करने। फिर बहुत देर बाद एक इंडियन गाना बजा, और बजते के साथ कुछ ऐसा माहौल हो गया मानो सारे के सारे लोग इंडियन से भरे हैं वहाँ। फिर
एंट्री हुई राघव को, जिसको कुछ देर ट्राई करने के बाद टीना से भाव मिला एज ए डांस पार्टनर। वो तो मज़े में था, लेकिन बाकी सब अभी भी खोज में थे। थोड़ा थोड़ा भाव बाकियों को मिल रहा था। और इधर श्यामलाल को देखो, अपनी पहली सफलता मिली तो कॉन्फिडेंट आ गया, फिर जाके दूसरों लड़कियों को अप्रोच किया, फिर सफलता मिली। अब देखो 2 से 3 के साथ ऊपर चढ़ के डांस कर रहा है। अब फाइनली श्यामलाल हीरो था वहाँ का, क्योंकि बहुत रिजेक्शंस के बाद उसको एक नहीं बहुत सारी एक्सेप्टेंस मिली लड़कियों की। किसी ने सही कहा है, ट्राई करते रहो, सक्सेस ज़रूर मिलेगा। बैंकॉक मेरी जान। फिर एंट्री हुआ पप्पू का, जिसने बहुत सारे इंडियंस का दिल तोड़ा। और कैसे तोड़ा? क्योंकि स्टार्टिंग में जो सबसे फेवरेट गर्ल जूली थी, उसको उसने पटा लिया और उसको एक चुम्मी भी ले ली। और जूली ब्लश कर रही थी। और इस लड़की को देखो, कोई नहीं मिला तो बिच्छू खा रही है, और खा भी नहीं पा रही, ज़बरदस्ती यानी खा रही है। फिर मुझे भी एक लड़की ने भाव दिया। अब किसने दिया और क्या हुआ ये तो मैं नहीं बताऊंगा। फिर आखिरी बार रामू अपने काम में लग गया। सब नॉर्मल नाच रहे और वो अलग ही मज़े ले रहा है, और हम इंडियंस की जी जला रहा है। और जैसे जैसे और लेट हो रहा है, वैसे वैसे सब फुल टल्ली हो चुके थे और डांस फ्लोर में मस्त झूम रहे थे, डांस कर रहे थे। और क्या ही भाई, क्या ही बताओ, अलग ही लेवल का वहाँ पर माहौल बना हुआ था। फिर एंट्री हुआ रोबोट का और साथ में पुष्पा का, जो कि अपने डांस मूव से पूरा माहौल गर्म कर रहे थे। और इस वीडियो में मैंने जितना भी नाम बताया वो मैंने खुद दिया था, ये रियल नाम नहीं है। और स्टोरी भी इमेजिनरी है, ताकि वीडियो इंटरेस्टिंग बनाई जा सके। नाउ गाइस, तो पब क्रॉल ख़त्म हो गया। मैं अभी अपने हॉस्टल आ चुका हूँ। रात के 3 साढ़े 3 बज रहे। तो अगर आपको पब क्रॉल एंजॉय करना है तो 380 थाई बात लगते हैं, जो कि मेड मंकी हॉस्टल में लगते हैं। तो इस वीडियो के लिए इतना ही फ़िलहाल। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए कीप साइनिंग, कीप वॉचिंग माई वीडियोज़ एंड बाय। सब्सक्राइब करके जाना, ठीक है? मिलते हैं अगले वीडियो में।